हेलो फ्रेंड्स, पेटीएम की तरफ से एक चीज़ आई है। मैं आपके सामने सब दिखाना चाहता हूँ कि इसके अंदर क्या है। ये महाबचत ऑफ़र है, हर महीने में एक बार आता है, 1A मंथ। ये कोड है, आप इससे बचत करा सकते हैं। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ इसके अंदर क्या चीज़ है। मैंने बहुत बचत करी है, आप भी इसको ख़रीद के बचत कर सकते हैं। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ इसके अंदर क्या है। तो चलिए ओपन करते हैं हम। आप कोई भी प्रोडक्ट ख़रीदें पेटीएम मॉल से ख़रीदें, क्योंकि इसके 1 मंथ के अंदर पेटीएम मॉल से एक महाबचत ऑफ़र आता है 1A मंथ के नाम से। इसको देखते हैं अंदर क्या है। और अच्छा और सस्ती टिकाऊ चीज़ें मिल जाती हैं, लेकिन आपको हर महीने के अंदर ढूंढना पड़ेगा कि घर के अंदर क्या क्या चीज़ आप खरीद सकते हैं। मैंने एक कोलगेट मंगाया है, देखिए कोलगेट की पैकिंग बहुत अच्छी है। कोलगेट महाबचत ऑफ़र है। महाबचत ऑफ़र है।